going to teach you the grammar topic article. In the previous class, I explained you that there are two types of articles, definite articles and indefinite articles. Indefinite articles is a and an, and definite article is the. So in the previous class, I also explained the use of a article and the use of an article. Where we use the a article before the singular noun, before the countable noun, before the consonant word, and before the words that start from vowel but give the sound of consonant. So this is the use of a article. Now where we use the an article, we use the an article before the singular noun, before the countable noun, before the vowel word. What are the vowel words? A, E, I, O, U. These five are the vowel words. So we use the an article before the vowel words. And the fourth rule is we use the an article before the consonant word that gives the vowel sound. Okay? This is the revision of our previous class. Now, in this class, I am going to teach you the definite article, the. So, the use of the, okay? Where we use the article, we are going to study in this class. So, the rule first is before the four directions. Okay, before the four directions. What are the four directions? For example, the east, the west, the north, and the south. Okay, कहाँ हम the का use करते हैं? चारों दिशाओं के नाम के आगे. चारों दिशाएं हमारी कौन सी हैं? East, west, north, south. तो जब भी चारों दिशाएं कहीं भी आएंगी तो उनके पहले हम किसका यूज करेंगे? हम द का यूज करेंगे. देन बिफोर द नेम्स ऑफ हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स. ओके, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स द रेड फोर्ट, the Taj Mahal. Okay, before the names of historical buildings, जितनी भी हमारी historical buildings होंगी उसके भी आगे हम किसका use करेंगे? हम उसके आगे the article का use करेंगे. Then third one is before the names of rivers and ocean. Before the names of river and oceans means the नदियों और जो oceans होते हैं, जो समुद्र होते हैं, उनके नामों के आगे हम किसका use करते हैं? The article का use करते हैं. For example, the Ganga, the Pacific Ocean, the Pacific Ocean. Then rule fourth is before the name of holidays, before the name of Hollywood. द महाभारत इटीसी. देन
before the name of ship, ship, way and airways. Means किसी भी कोई जहाज हो या कोई ट्रेन है या कोई आपका एयरवेज है उनके नाम के आगे भी हम द का यूज करेंगे. फॉर एग्जाम्पल द राजधानी, द राजधानी एक्सप्रेस. ओके, इट इज द नेम ऑफ अ ट्रेन. द विक्टोरिया, इट इज द नेम ऑफ शिप. एंड द इंडियन, द इंडियन एयरलाइंस. ओके, देन द रूल नंबर 6, बिफोर द name of newspapers. Okay, before the name of newspaper. For example, the Times of India. Okay, then the Patrika. Okay, पेपर होता है, किसी भी न्यूज पेपर के आगे हम हमेशा कौन सा आर्टिकल लगाएंगे? द आर्टिकल ही लगाएंगे. देन बिफोर द यूनिक थिंग्स, बिफोर द यूनिक थिंग्स. ओके, बिफोर द यूनिक थिंग्स, जो चीजें संसार में एक होती है उनके आगे भी हम किसका यूज करते हैं? द आर्टिकल. फॉर एग्जाम्पल द सन, the moon, the earth, the sky. Okay, then before the superlative degrees, before the superlative degree. For example, she is the tallest, girl of the class. Okay, कोई भी सुपरलेटिव डिग्री होगी, सुपरलेटिव डिग्री जिनके पीछे ईएसटी लगता है, जो कंपैरिजन होता है, तो जिसके पीछे ईएसटी वाला लगता है तो वो सुपरलेटिव डिग्री होती है. और हर सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम किसका यूज करते हैं? द आर्टिकल का यूज करते हैं. देन बिफोर द ऑर्डिनल नंबर्स, ऑर्डिनल मीन्स द सेकेंड, द फोर्थ, बिफोर द ऑर्डिनल नंबर वी यूज द आर्टिकल. नाउ कम टू द रूल नंबर 10. What are the rule number 10? Before the nation that start from UK Republic. For example,
before the religion. For common. Before the religion for common, for example, the Hindus, the Muslims, means किसी भी कोई अगर किसी जाति या समूह को दिखाता है, for example जैसे मैंने बोला हिंदू, मुस्लिम, सिख्स, अगर हम किसी भी जाति वर्ग के लिए हम अगर बोलते हैं तो उसके आगे भी हम किसका यूज करेंगे, द आर्टिकल का ही यूज करेंगे. देन द नेक्स्ट रूल इज बिफोर द नाउन हुम वी नो ऑलरेडी. या जिसका हम पहले में वर्णन कर चुके हैं उसके आगे भी हम किसका यूज करते हैं, द आर्टिकल का यूज करते हैं. मीन्स वंस देयर वॉज अ क्रो बट द क्रो वॉज वेरी थर्स्टी. Then so this is the 12 rules of the articles. मैंने आपको इसके अंदर पूरा बता दिया कि the article का हम use कहाँ करते हैं, फोर डायरेक्शंस के आगे, बिफोर द नेम्स ऑफ रिवर्स, बिफोर द नेम्स ऑफ हॉली बुक्स, बिफोर द नेम्स ऑफ ट्रेन, शिप एंड एयरवेज, बिफोर द रिलीजन्स इन कॉमन, बिफोर द नेशंस दैट स्टार्ट विद यू कैन रिपब्लिकन, द जैसे रिपब्लिकन इंडियन हम बोलते हैं तो द रिपब्लिकन इंडियन होता है वो, एंड बिफोर द nouns whom we already know, before the superlative days. Total there are 12 rules which I explain you where we use the article, but where the omissions of article here, omission of article a and the. हम ए एंड द का यूज हम कहाँ नहीं करते, कहाँ हमको ए एंड द को यूज नहीं करना चाहिए. सो बिफोर द प्लूरल नाउन, बिफोर द प्लूरल नाउन, अगर कोई प्लूरल नाउन होगा तो उसके आगे आपका कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा. देन बिफोर द अनकाउंटेबल, बिफोर द अनकाउंटेबल नाउन, अगर अनकाउंटेबल नाउन है, फॉर एग्जाम्पल राइस, पल्सेस, ऑयल, जो चीजें को हम काउंट नहीं कर सकते उसके आगे भी किसी भी आर्टिकल का यूज हम नहीं करते. देन बिफोर द डिजीजेस, बिफोर द डिजीजेस, कोई भी बीमारी होगी जैसे हैजा, कॉलेरा, तो इनके आगे भी हम कभी किसी आर्टिकल का यूज नहीं करते. देन और कहां नहीं करते हम द ए एंड द का यूज, बिफोर बिफोर द प्रॉपर नाउन, बिफोर द प्रॉपर नाउन एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन.
अगर किसी का नाम हो, प्रॉपर नाउन मीन्स किसी का नाम, अगर किसी का नाम है तो हम उसके आगे भी किसी आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। अगर एब्स्ट्रैक्ट नाउन है जैसे काइंडनेस, ब्रेवरी, जेलसी, ब्यूटीफुल, फेथफुल, तो दिस टाइप ऑफ अगर एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन के आगे भी हम किसी आर्टिकल का यूज नहीं करते। सो दीज आर द योर हियर योर टॉपिक आर्टिकल इज एंड, यहाँ पर आपका टॉपिक खत्म होता है। मैंने आपको ए एंड द तीनों का एक्सप्लेनेशन बता दिया और उसके बाद मैंने आपको ओमिशन ऑफ द आर्टिकल्स भी आपको यहाँ बताए हैं। मैं आपको यहाँ कुछ एग्जांपल्स देती हूँ, यू कैन लुक हियर। फॉर एग्जांपल अर्थ रिवॉल्व अराउंड ही इज डैश सफरिंग the group. If you have any problem, you can ask me. Till